दुनिया में कौन सी देश में सबसे ज्यादा फ्रूट प्रोडक्शन होता है। दोस्तों आइए इस वीडियो में आज हम जानते हैं वो कौन सी 5 देश है जहां करोड़ों फल उत्पादन होता है और आपके हमारे पास आता है। 2011 से लेकर 2021 तक वर्ल्ड फ्रूट प्रोडक्शन के हिसाब से नंबर 5 पे है स्पेन, इनके उत्पादन है 129,000 टन। नंबर 4 पे है ब्राजील, जिनकी उत्पादन संख्या है 2-3 मिलियन मेट्रिक टन। थर्ड नंबर पे आता है द यूनाइटेड स्टेट, जिनकी उत्पादन राशि है 83.5 मिलियन। सेकंड नंबर में है इंडिया 105 मिलियन मेट्रिक टन। नंबर 1 पे आता है चाइना, जिनकी उत्पादन है 299.7 मिलियन मेट्रिक टन। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें।